ਹੈਲੋ ਦੋਸਤੋ, ਨਮਸਕਾਰ। ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਵਸਥ ਹੋਵੋਗੇ, ਮਸਤ ਹੋਵੋਗੇ, ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੋਸਤੋ ਖੁਸ਼ ਹੋਵੋਗੇ। ਦੋਸਤੋ ਅੱਜ ਦੀ ਸਾਡੀ ਰੈਸਿਪੀ ਆ ਆਲੂ ਮਟਰ ਦੀ ਸਬਜ਼ੀ। ਅਤੇ ਆਲੂ ਮਟਰ ਦੋਸਤੋ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ। ਚਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਦਿਖਾਲਦੇ ਹਾਂ। ਆਲੂ ਮਟਰ ਗੈਸ ਬਾਲ ਲਈਏ। ਪਹਿਲਾਂ ਘਿਓ ਦੋਸਤੋ ਪਾ ਲਿਆ ਅਤੇ ਹੁਣ ਮਟਰ ਗਰਮ ਹੋਣ ਦਿੰਦੇ ਘਿਓ ਨੂੰ। ਮਸਾਲਾ ਪਾਵਾਂਗੇ ਖੜਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ। ਦਾਲਚੀਨੀ ਪਾਵਾਂਗੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੌਂਗ ਪਾ ਦੇਣਾ। ਮਸਾਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਦੋਸਤੋ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇਹਦੇ ਆ ਪਾ ਦੇਣਾ ਪਿਆਜ਼ ਅਤੇ ਅਦਰਕ। प्याज भुज गया दोस्तों, देखो प्याज लाल हो गया है। प्याज दोस्तों भुज गया है। हम ये टमाटर ते मिर्चा कट के पा लीजिए। भुज गया प्याज, आ देख लो दोस्तों प्याज तो भुज गया है। टमाटर पा लीजिए। टमाटर पा लीजिए। नमक पा लीजिए दोस्तों लोड़ अनुसार, और टमाटर गल जाऊगा। टमाटर जो बढ़िया गल जाता, नमक तो देख के बाद पै जाऊगा। मिर्चा पा लीजिए दोस्तों, लोड़ अनुसार मिर्चा पै गई। थोड़ा भुन लेने ना मिर्चा ने भी। थोड़ा पानी पाया बिच, हल्दी पा दीजिए। नमक पाता कि हम हल्दी पा दीजिए। रितिका दोस्तों नानके गई है तो ਉਹਦੇ भी ना सुन मसान पई हुई है। बच्चों ने रौनक आना दोस्तों घर में। परले बच्चे जो भी बाहर घूमन गए हुए हैं। तड़का भुज गया है तो हुण इहदे विच आलू मटर पा दईए।
आलू मटर पा के जिस हम थोड़े इन्होंने भुन लेने बाद पानी पाने। हेलो थोड़े बच्चे पानी पा देंगे, पानी पा के सेक लवा देंगे माड़ा जा बाद पानी पावे बाकी का जब तक पा फिर क्यों आ गया फिर क्यों बाय बाय केड़ी नवी कापी नहीं जोड़ना ट्यूशन वाली फेविकोल ना फोटा जोड़ी दियां हाँ की जोड़ सकते हैं बुक्स बुक्स भी जुड़ जांदियां हाँ फेविकोल ना जो मैं हाँ करूँगी ना अपने जो कढ़ा के लियाई मैं फोटा वो मैं जोड़ूंगी ना रजिस्टर से फिर तो बुक्स जोड़नी ठीक है। सब्जी बन चल रही है देखो दोस्तों पानी थोड़ा जहा पा दईए तड़का भुज गया धनिया पा दईए धनिया पा दईए बच्चे हाँ तो बस पानी थोड़ा जहा पा दें सब्जी तो तैयार हो गई है। धनिया में पाता दोस्तों ये थोड़ा जहा पानी पा दईए तड़का सब्जी तो बनी गई थोड़ा जहा पानी पाना पानी पा दईए 2 गिलास पानी के पाने तरी वजूगी चलो ये खाने सेका लगूगा तो फिर पक जाऊगा पानी पक जाऊगा तो फिर उतार लेने थले। आलू मटर फाइनली सब्जी बन गई दोस्तों आलू मटरों की सर्व करके दिखा दें सर्व करके दोस्तों तुम दिखा देंगे सब्जी आलू मटर की सब्जी। दोस्तों फाइनली साडी डिश तैयार हो गई है नाल मूली का सलाद है ते आलू मटर की सब्जी। दोस्तों तुहानू किद्दां ही लगी है तुहानू टेस्ट करके दिखा दिन्ने जी। दोस्तों मैनू तो वधिया लगी आ आलू मटर की सब्जी तुसी कमेंट करके दस्यो तुहानू किद्दां लगी आ। जे तुहानू साडी रेसिपी वधिया लगी दोस्तों लाइक करियो शेयर करियो सबसक्राइब करना दोस्तों बिल्कुल ना भुल्लियो। बाय बाय दोस्तों।